ये है गोदरेज का वॉशिंग मशीन। इसमें स्पिन साउंड का प्रॉब्लम बता रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है इसमें। तो इसमें कपड़ा डाल कर इसको देखूँगा अभी आवाज़ करता है या नहीं। एक बार अंदर से खोल कर देख लूँगा इसको। फिलहाल कपड़ा डाल के देखता हूँ अभी। डाले कपड़ा। अब इसको मैं चलाता हूँ, देखता हूँ आवाज़ करता है या नहीं। ये तो स्मूथ चल रहा है। पानी भी निकल रहा है। ये स्मूथ भी चल रहा है, पानी भी निकल रहा है। इसका कोई साउंड तो नहीं है। फूल ये पीछे का कवर है, इसको मैं खोल रहा हूँ अभी। ये साइड से स्क्रू खुल गया, ये साइड से भी स्क्रू खुल गया। और इसको मैं अभी खोलूँगा थोड़ा सा। ओके, इसको मैं निकाल लेता हूँ। ये देख रहे हैं, ये खड़खड़ापन पर आ गया है, ये इसमें एक चिपचिपापन। इसको मैं भी साफ़ करूँगा, साफ़ करके और फिर इसे अंदर पे लगाऊंगा इसको। ये होल जो दिख रहा है, ओके मैं अभी दिखा रहा हूँ आपको। ये वाली होल में इसमें भी थोड़ा साफ़ करूँगा। इसको साफ़ करके फिर ये ड्राम को डालकर फिट करूँगा। तो इसको साफ़ कर लेता हूँ और फिटिंग करके फिर चला के आपको दिखाता हूँ। इसे मैं भेजने से साफ़ कर रहा हूँ, मिट्टी तेल तो नहीं है, तो इसको इससे साफ़ कर लेता हूँ। अभी देखिए पहले साफ़ हो गया है, इसको कपड़ा से दोबारा पोंछ दूँगा। ये देखिए साफ़ हो गया। ये इस तरह से साफ़ कर रहा हूँ। इसमें सब करेगा नहीं हो जाएगा। हो जी। हाँ, इस तरह साफ़ कर दूँगा, ये क्लीन हो जाएगा। ये हो गया क्लीन, ये हो गया कंप्लीट। ये नीचे से टाइट हो गया। ये ऊपर का जरा देख लूँ। हाँ, ये ऊपर का भी लग गया। अब ठीक है भाई, अब हो गया ये कंप्लीट। तो इसको चला के देख लेता हूँ। और ये स्मूथ चल रहा है। तो आप लोग से गुजारिश है कि आप लोग मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और इतना मेहनत किया तो लाइक तो बनता ही है। और स्मूथ चल रहा है आपका। ये गोदरेज का वॉशिंग मशीन है। तो ये मैं यहाँ पर वीडियो कंप्लीट करता हूँ।